Welcome class. I welcome you all in my class. Hope you all are doing well. Today the weather is very pleasant because it's rained a lot in the morning. Now it's your maths class. Please take out your countdown books and the copies with you, okay? And the pencil boxes. All of you, take out the countdown books. The copies, classwork copies with you, math copies, and the geometry box. Okay, so that I can start the work. Yesterday we have studied about ascending order. Okay, हमने ascending order पढ़ा. अब मैं you are getting my voice now, all of you. Yesterday we study about ascending order. Okay, now today we are going to do more exercise of ascending order in the copies and in the books as well. Okay ji, take out your countdown books on page number 47. Hurry up class, take out your countdown books on page number 47. Okay, all of you get ready so that we can start our work. Get ready, ठीक है? Take out your books on page number 47. First of all, I have to add all of you, then I have to start. Hurry up class. 5 minutes पहले join करने का मकसद ये है कि आप लोग जो हैं ready हो जाएं, ठीक है? Get ready with your books and the pencil boxes, ठीक है? All of you get ready with the books and the pencil boxes. Hurry up and the countdown book on page number. I have to start the work on countdown book on page number 47. Okay, ascending order. As you all know, ascending means smaller to the biggest number. Okay. Okay, now all of you get ready with the pencils and with your textbooks. Okay, countdown books. Yes. Ordering numbers up to 100. Question number 1. Write the numbers of each group in ascending order. One has been done for you. ठीक है? एक इन्होंने solve किया हुआ है. All of you who have joined right now, please take out your countdown books with you and the classwork copies, because I have to do the work and you have to write on the copies and the books. ठीक है? First of all, you have to do on the book. ठीक है, हम पहले बुक पे करेंगे फिर हम कॉपीज में करवाएंगे. ठीक है क्लास? ओके नाउ जी, ऑल आर रेडी? ओके जी, all the participants please hurry up, join, hurry up. Okay, now number A. theek hai ji, this is a box. Theek hai, 11 21 30 25 28. Theek hai, you have to write the books first. Aap book pe likhenge aap log jis tarah main karwa rahi hu. Theek hai ji, kya hai ji? Number 1 number is 11 comma, then we have 21 comma, then we have 25 comma, then we have 28 comma, and the last number is 30. In this way, theek hai, they have already solved it for you. Theek hai, is tarike se ye hua hua hai. Aap log please isko samajh le dobara. Theek hai, smaller to the biggest number. Theek hai ji, 11 21 25 28 and 30. Next, in B option. Okay, now this is a shape. ठीक है जी, 41 33 50 40 and 37. Now you have to write सबसे smallest number. 33 is the smallest number. Then we have 40. Then, sorry, 37. Then we have 40. Then we have 41. And the last number is 50. ठीक है? In this way, you have to do the questions. करें शाबाश.
हरी अप क्लास. फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू डू इन द बुक्स. बुक्स पे करें, ऊपर लिखें क्लास वर्क. टुडे इज 21 जुलाई 2020, ठीक है. एंड टुडे इज ट्यूजडे, ठीक है क्लास. सॉल्व इट, हरी अप क्लास. आई एम गिविंग यू टाइम. आप लोग करें, घबराए नहीं, परेशान नहीं होना. आप लोगों ने आराम आराम से करना है काम, ठीक है. असेंडिंग ऑर्डर, हरी अप. बुक में करें आप लोग जल्दी जल्दी से. फर्स्ट नंबर इज 33, देन 37, 40, 41 एंड 50. हरी अप, आई हैव टू इरेज. ओके नाउ मैं आगे कर लेती हूँ. चलें, सी ऑप्शन. सी ऑप्शन है 62, 54, 41, 30 and 28. Okay, now you have to write in ascending order. ठीक है जी, कैसे करेंगे आप लोग ascending order में? पहला number है 28, then we have 30, then we have 41, then we have 54, and the last number is 62. In this way you have to do. ठीक है, ऐसे करना है आप लोगों ने. Hurry up class. Take out your books on page number 47. Page number 47. Write down the classwork on the top. ठीक है, classwork Tuesday date 21st July 2020. And in this form, in this way you have to do the question. आप जिस तरह मैं कर रही हूँ इस तरह ही आप लोगों ने सॉल्व करना है, ठीक है. ओके, नंबर डी ऑप्शन. डी ऑप्शन, डी ऑप्शन में है 100, 89, 95, 40 and 37. ठीक है, अब आपने यहां पे नंबर कैसे लिखना है. यहां पे फर्स्ट नंबर इज 37, ठीक है, कॉमा 40. Then we have 89. Then we have 95. And the last number is 100. ठीक है, ये four questions है. Hurry up class. या book में solve करें, फिर मैं आपको copy में कराती हूँ. ठीक है, do these questions on the book first. Page number is 48. Those who have joined right now, it's page number 47. Sorry. The page is 47. ठीक है, आप सबको आवाज आ रही है, समझ आ रही है जो मैंने बात आपको समझाई है? कोई और बात जो आप लोगों ने पूछनी है क्लास? The page number is 47. Please kindly आप लोग books में solve कर लें. मैं copy में भी solve करवाऊंगी आप लोगों को, ताकि आप लोगों को पता चले किस pattern से करना है copy में. ठीक है class, hurry up. If you have done on the books, please take out your classwork copies. ठीक है, and classwork copy लेकर आप लोग उसके ऊपर लिखें classwork, date and day लिखें. Hurry up. Hurry up class. First question is 11, 21, 30, 25, 28. You have to write in ascending order. Chote se bade pe jana hai. Number one, 11, 21, 25, 28 and 30. Theek hai? Same in the B option. 33, 41, 50, 40, 37. How you have to arrange? 33, 37, 40, 41 and 50. Theek hai? Now in C option, 62, 54, 41, 30, 28. How you have to arrange 28, 30, 41, 54 and 62. ठीक है जी? After that, D option, 100, 89, 95, 40, 37. How you have to arrange 37 is the lowest number. ठीक है? Then 40, 89, 95 and 100. All have done?
सबने कर लिया? ओके, नाउ टेक आउट योर कॉपीज, हरी अप ऑल ऑफ यू, टेक आउट योर कॉपीज, ऑल ऑफ यू प्लीज टेक आउट योर कॉपीज, मैथ कॉपीज, ठीक है जी, टेक आउट योर मैथ कॉपीज, जी, राइट डाउन द टॉपिक, फर्स्ट ऑफ ऑल क्लासवर्क ऑन द टॉप, आप सबको नजर आ रहा है बोर्ड, क्लासवर्क ऑन द टॉप, डेट एंड डे, ठीक है, एंड देन क्वेश्चन, पुट दीज groups of number in ascending order, theek hai ji, in ascending, ascending, ascending order, theek hai ji, this is a question, you have to write, okay, now number A, you have to draw like this, 11, 21, 30, 25 and 28, ठीक है, फ्री हैंड से ड्रॉ कीजिएगा, स्केल की जरूरत नहीं है, यू हैव टू ड्रॉ फ्री हैंड, ठीक है, फ्री हैंड आपने ड्रॉ करना है, इसी पैटर्न से कीजिएगा जिस पैटर्न से मैं आपको सिखा रही हूं, ठीक है क्लास, ताकि आप लोगों को आइडिया हो जाए कि हम लोगों ने किस तरह क्लास में काम करना होता है, ठीक है, राइट डाउन द क्लास वर्क ऑन द टॉप, राइट डाउन द डे एंड डेट, राइट डाउन द टॉपिक असेंडिंग ऑर्डर, क्वेश्चन इज पुट दीज ग्रुप्स ऑफ नंबर्स इन असेंडिंग ऑर्डर, ठीक है, आपने इस तरह ड्रॉ किया फ्री हैंड से, ड्रॉ करने के बाद आप लोगों ने इसको आपने कैसे तरतीब से देना है, 11, 21, 25, 28, and 30, ठीक है जी, इस तरीके से, नंबर बी ऑप्शन, फ्री हैंड आप लोग ड्रॉ करें ऐसे करके शेप, ठीक है जी, 41, 33, देन वी हैव 50, देन वी हैव 40 एंड द लास्ट नंबर इज 37, ठीक है जी, करें आप, नाउ द फर्स्ट नंबर इज 33, सेकंड नंबर इज 37, थर्ड नंबर इज 40, फोर्थ नंबर इज 41 एंड द लास्ट नंबर इज 50, इन दिस वे यू हैव टू राइट इट इन योर कॉपीज, ठीक है, आज की डेट एंड डे डाल के आप जल्दी से करें, आपको ये मैं इसलिए कॉपी में भी करवा रही हूँ ताकि आपकी प्रैक्टिस होती रहे, ठीक है, आज असेंडिंग ऑर्डर हम फिनिश कर लेंगे बिकॉज इट इज द ओनली पेज ऑफ असेंडिंग ऑर्डर, ठीक है, कल से इंशाल्लाह ताला असेंडिंग ऑर्डर स्टार्ट करेंगे, टू डेज असेंडिंग ऑर्डर एंड टू डेज लास्ट टू डेज आई मीन वेडनेसडे एंड थर्सडे डिसेंडिंग ऑर्डर, ए एंड डी, हरी अप, फिर मैं सी एंड डी करवाऊंगी, हरी अप क्लास, बी ऑप्शन है 33, 41, 50, 40 and 37, यू हैव टू अरेंज इन असेंडिंग ऑर्डर, 33, 37, 40, 41 and 50, ठीक है जी, हरी अप क्लास, जल्दी से कर लें, आई हैव टू अरेंज, आई नो अब तो आपको समझ आ गई होगी असेंडिंग ऑर्डर और असेंडिंग ऑर्डर की, कल भी आपको स्लाइड शो करवाई थी इसीलिए, ताकि आप लोग जो हैं उसको समझें असेंडिंग ऑर्डर को, हरी अप क्लास, आई हैव टू इरेज, टू क्वेश्चंस आर लेफ्ट, सी एंड डी,
आई हैव टू रेज, मैं रेज कर लूं, ओके आई विल गिव यू 2 मिनट्स मोर, कर लीजिए आप लोग, कोई बात नहीं कर लें। नीट काम कीजिएगा कॉपीज में प्लीज काइंडली। ए को मैं रेस कर रही हूं, ठीक है आप बी करते रहें। ओके नाउ सी ऑप्शन, यू हैव टू ड्रॉ इन फ्री हैंड 62, 54, 41, 30 and 28. ठीक है, these are 5 numbers you have to arrange in ascending order. The first number is 28. The second number is 30. The third number is 41. The fourth number is 54. And the fifth number is 62. 20, 38, 41, 54, 62. Okay, now see the last question. Okay, now the last question, D option. Draw like this, 100. Then we have 89. Then we have 95. Then we have 40 and 37. You have to arrange in ascending order, smallest to the biggest number. The first number is 37. The second number is 40. The third number is 89. The fourth number is 95. And the last number is 100. In this way, we have completed our topic ascending order. The page is 47 of countdown book. ठीक है, we have done these 4 questions. ठीक है, twice. One is in the book and the second in the copies. ठीक है, all of you please complete these pages in the book as well as in the copies. ठीक है, page number 47. And there is no homework. ठीक है, I have okay. That's good. Mahanoor, very good. Well done. You have done very good work. Are we up class? This is the work only for today. There is no homework for today. You have to practice these questions. ठीक है, असेंडिंग ऑर्डर का समझ आ गया आपको अच्छे तरीके से। मैंने इसीलिए आज भी आप लोगों को दोबारा करवाया है ताकि आप लोग जो हैं इजीली इस चीज को मैनेज कर दें। जो बच्चे जिनको स्लाइड्स मैंने कल शेयर नहीं की थी ग्रुप में, आई विल शेयर द स्लाइड्स इन द ग्रुप, डोंट यू वरी। ठीक है, मैं स्लाइड शेयर कर दूंगी, इसके लिए आप मत घबराइएगा। उसकी एग्जाम्पल्स भी आप लोगों के लिए फायदेमंद है, प्लीज आप लोग उसको भी फोकस कीजिएगा। एप्पल्स की स्लाइड्स जो बच्चे आप लोगों को दिखाए थे, ठीक है, हाइट वाइज पे खड़े हुए बच्चे इजीली। वी हैव कंप्लीटेड अवर टॉपिक असेंडिंग ऑर्डर। द लास्ट टॉपिक फॉर टुमारो एंड द डे ऑफ टुमारो इज द डिसेंडिंग ऑर्डर। ठीक है, और आप लोगों को मैं एक बात और बता दूं कि 5th of August 2020 से आप लोगों के असेसमेंट स्टार्ट हो रहे हैं। ठीक है, वी विल गिव यू द सिलेबस एंड टाइम टेबल इंशाल्लाह ताला। आपने घबराना नहीं है, परेशान नहीं होना, जो काम आपको पढ़ाया गया है उसी में से ही आएगा, कोई आउटसाइड से नहीं आएगा। जिस तरीके से आप लोगों ने टेस्ट किया है बहुत अच्छा, इसी तरह ही आप लोगों ने असेसमेंट्स भी अच्छे देने हैं। ठीक है, फ्रॉम 5th ऑफ ऑगस्ट टिल 13th ऑफ ऑगस्ट यू हैव
the assessment tests, ठीक है? We will provide you the syllabus as well as the timetable, ठीक है? Don't you worry, आप लोगों ने घबराना नहीं है, आप लोगों को सब कुछ प्रोवाइड किया जाएगा. पेरेंट्स आप लोग भी जो सुन रहे हैं, काइंडली इस चीज को मदद रखिएगा, हम आपको हर चीज प्रोवाइड करेंगे, सिलेबस एज वेल एज द टाइम टेबल, ठीक है? दिस इज द लास्ट वीकेंड ऑफ द ऑनलाइन क्लासेस, ठीक है? नेक्स्ट वीक आप लोगों को पता है कि ईद उल अजहा इज कमिंग, ठीक है? उसकी हॉलीडेज हैं. ऑन 5th of July ऑनवर्ड, सॉरी ऑन 5th of August ऑनवर्ड्स वी हैव स्टार्टेड अवर असेसमेंट. वी विल गोइंग टू स्टार्ट अवर असेसमेंट्स, ठीक है? सिलेबस विल गिव यू इंशाल्लाह ताला टुमारो और डे आफ्टर टुमारो. इन 2 days में ही आपको सिलेबस और टाइम टेबल मिल जाएगा, ठीक है? इसके लिए आप लोगों ने परेशान नहीं होना. बेस्ट ऑफ लक फॉर द असेसमेंट्स, ठीक है? इंजॉय करें ईद, ये वाला काम कंप्लीट कर लें, बुक का भी और क्लास वर्क का दोनों. 2 days में आपकी जो मैथ क्लास है उसमें हम डिसेंडिंग ऑर्डर करेंगे, फिनिश हो जाएगा टॉपिक आपका, ठीक है? कोई ऐसी बात जो आप लोगों को समझ ना आई हो टॉपिक से रिलेटेड, जो हमने आज पढ़ाया और जो मैंने कल आपको पढ़ाया या उससे पहले, आप लोगों ने टेस्ट अच्छे दिए हैं 10 marks के. असेसमेंट्स विल बी टोटल मार्क्स जो होंगे असेसमेंट के 20 marks का होगा. यू हैव टू गिव द पेपर एंड इट इज कंपल्सरी फॉर everyone, ठीक है? इट इज कंपल्सरी फॉर everyone. इस दफा तो आप लोगों ने टेस्ट अभी 10 marks के जो हैं बच्चों ने स्किप किए हैं, ठीक है? कुछों ने मुझे मेल भी नहीं भेजी उसी दिन की, तो काइंडली आप लोग आइंदा ऐसा मत कीजिएगा. अब ये असेसमेंट टेस्ट यू हैव टू गिव, ऑल द स्टूडेंट्स हैव टू गिव द पेपर कंपल्सरी, ठीक है? बिकॉज इट इज कंपल्सरी फॉर यू. जब आपके फाइनल एग्जाम्स मार्च 2020 में होंगे तो आपकी ये प्रमोशन के काम आएंगे, प्रमोशन में काम आएंगे, ठीक है? मार्क्स आपके इंक्लूड होंगे, सो यू हैव टू गिव दिस पेपर्स कंपल्सरी, ठीक है? क्लास गॉट इट, समझ आ गई सबको मेरी बात की? इसलिए आप लोग अच्छी अच्छी तैयारी करें, जो मैंने पढ़ाया है उसको अच्छे तरीके से पढ़ें. कोई भी टॉपिक जो आपको समझ ना आए, इंग्लिश उर्दू मैथ्स रिलेटेड जो भी टॉपिक हो, काइंडली आप लोग अपने टीचर से पूछा करें, ठीक है? ताकि आप लोगों को समझ आए कि आप लोगों को क्या पढ़ाया जा रहा है, ठीक है? सिलेबस और टाइम टेबल की फिक्र नहीं करनी, वो आप लोगों को मिल जाएगा इंशाल्लाह ताला. असेसमेंट टेस्ट विल बी स्टार्टेड फ्रॉम 5th of September इंशाल्लाह ताला, ठीक है जी? सॉरी 5th of August, नॉट सितंबर, अगस्त में, ठीक है क्लास? यू गॉट इट, समझ आ गई सबको मेरी बात की? ओके, दैट्स गुड. वी हैव कंप्लीटेड द टॉपिक, सो क्लोज योर कॉपीज. दोज हु हैव डन, प्लीज काइंडली क्लोज योर कॉपीज. मैं आपको सिर्फ इतना बता दूं कि आप लोगों के असेसमेंट स्टार्ट होनी है, तो आप लोग प्लीज अपनी टीचर से कंसर्न करें, जिनको कोई बात समझ नहीं आ रही प्लीज पूछें, और अपनी क्लासेस को रेगुलर लिया करें ताकि आप लोगों को समझ आए जो हम पढ़ाते हैं, आप लोगों को गाइड करते हैं, ठीक है? अच्छा जी, सिलेबस आपको जल्दी मिल जाएगा, उसकी आपने फिक्र नहीं करनी. दोज हु हैव डन द पेजेस प्लीज व्हाट बुक ऑन द पेजेस ऑन द बुक्स एंड द कॉपीज, प्लीज क्लोज योर कॉपीज एंड बुक्स सो दैट आई कैन टेल यू मोर थिंग्स. मैं आपको बता दूं, ठीक है? Those who have joined my class right now, kindly listen. Assessment test will be starting from 5th of August, ठीक है? After Eid ul Adha, ठीक है जी? आप लोग अच्छा अच्छा काम करें और समझें बात को. कोई difficulty लगे तो please you can ask me anytime, ठीक है? I am available for you. आप मुझसे पूछ सकते हैं कोई भी बात आपको जो समझ ना आए, ठीक है क्लास? लेकिन आप लोग जो हैं रेगुलर क्लासेस लें, अपनी क्लास को स्किप ना किया करें, रेगुलर लिया करें, ठीक हो गया? दूसरी बात ये, सिलेबस भी आप लोगों को प्रोवाइड किया जाएगा मैथ का. मैथ के हमने पेजेस जो जो किए हैं वो भी मेंशन कर दूंगी आपके सिलेबस में, बुक के पेजेस एज वेल एज द क्या कहते हैं कॉपीज में. डॉजिंग टेबल ऑफ टू अच्छे तरीके से कीजिएगा. इस दफा आपका ग्रेटर और लेस देन जो हमने स्किप किया था वो इंक्लूड होगा, ठीक है? शेप्स भी इंक्लूड होंगी, एडिशन के सम्स जो हमने टैलीज के थ्रू किए हैं वो भी इंक्लूड होगा. मेरी बात को तवज्जो से सुने क्लास, मैं आप लोगों की हेल्प करने के लिए यहाँ पे हूँ, ठीक है? आप लोग ने अच्छा अच्छा करना है टेबल, हर चीज जो भी आपको पेपर में दी जाएगी,
और आपको ड्यूरेशन तो दिया जाएगा, आपने फिर मुझे बाद में मेल करना है इस दफा। तो आप लोगों ने अगर मेल स्किप भी की है तो काइंडली नेक्स्ट टाइम मत स्किप कीजिएगा, ठीक है। रेगुलर अटेंड करें क्लासेस, स्किप मत करें, ये क्लासेस आप लोगों के लिए फायदे के लिए दी जा रही हैं, ठीक है। समझ आ रही है सबको? Got it class? अच्छा जी, कोई और बात जो आप लोगों ने पूछनी हो सो काइंडली आस्क मी। दो स्टूडेंट्स हु हैव डन, प्लीज क्लोज योर कॉपीज। जी जी आसमा, जी आसमा, आसमा उमेर, व्हाट यू वांट टू आस्क? एक मिनट में आपको अनम्यूट करती हूँ, वेट करें, वेट करें बेटा। यस जी, बोले बेटा, आपकी आवाज नहीं मुझे आई समझ, एक सेकेंड। यस बोले, हेलो, यू आर गेटिंग माई वॉइस? आपको मेरी आवाज आ रही है? ओके आप बोले क्या कहना चाह रही है, मुझे चैट पे कर दे, मुझे समझ नहीं आ रही आपकी आवाज की। चैट में मुझे मैसेज करके बताएं, मुझे नहीं समझ आई आप क्या बोल रही हैं। डन मैम, ओके दैट्स गुड। मोहम्मद हसन, हरीम, वन ई मोहम्मद, उसैद एंड यूसेरा, योर टेस्ट इज गुड, आई रिमेंबर योर टेस्ट, you got full marks both of you, very good ji, anything you want to ask? acha meri ek baat sun le aap log, ek kaam aap logo ne jin bachcho ne meri baat ko tawajjuh se nahi suna wo sun le please kindly, maine one mark deduct kiya tha aapka number line ka, kyunki aap logo ne number line ko solve nahi kiya। जिन बच्चों के 9 मार्क्स आए हैं या 8 मार्क्स आए हैं उनसे मेरी गुजारिश है कि प्लीज आप लोग नंबर लाइन को जब ड्रॉ करते हैं, हमने ड्रॉ की हुई है, यू हैव टू जंप ओनली, आपने जंप नहीं किया हुआ था उसमें से, आई हैव टू डिडक्ट वन मार्क, मैंने डिडक्ट किया है और मैंने मैसेज में भी किया है कि वन मार्क इज डिडक्टेड बिकॉज नंबर लाइन इज नॉट डन। तो प्लीज इस तरह मत करें, नंबर लाइन को आपने जरूर सॉल्व करना होता है। Only answer is not written. Answer written है 10 marks. 6 plus 4 is equal to 10. The answer is right. ठीक है? But number line आपने solve नहीं की. One mark deduct किया गया था. So kindly इस चीज को मैंने आपको बार बार बता रही हूँ कि number line को आपने jump करना है. Because it is the part of the question. Agreed? समझ आ गई? जो number line दी होती है, it is the part of the question. And one mark deduct हुआ. अभी तो वन मार्क डिडक्ट हुआ, आइंदा के लिए टू भी हो सकता है, इसलिए काइंडली आप लोग नंबर लाइन के साथ जंप किया करें, ठीक है, समझ आ गई? अच्छा जी, द अदर टाइम टेबल ऑफ टू, द क्वेश्चन इज टू ट्वेल्व्स आर, टू ट्वेल्व्स आर 24 इज द राइट, एंड टू टू सेवन्स आर 14 था, बच्चों ने नहीं लिखा, टू सेवन्स आर 14 था, बच्चों ने गलत किया हुआ था, अगेन द स्पेलिंग, इन द स्पेलिंग मिस्टेक्स, स्पेलिंग मिस्टेक्स में आप लोगों ने क्या किया है, 30 के स्पेलिंग सही किए हुए थे आप लोगों ने, बट अदर स्पेलिंग इज 24, आपने खाली 20 लिखा है, 4 नहीं लिखा, वन मार्क इज डिडक्टेड फ्रॉम दैट, ठीक है। जब भी स्पेलिंग मिस्टेक्स स्पेलिंग हो, कोई भी नंबर आए, 32 आए, 41 आए, सपोज इन एग्जाम्पल 17 आए, 13 आए, जो भी आए, यू हैव टू राइट द फुल स्पेलिंग्स, नॉट हाफ स्पेलिंग्स, ठीक है। फुल स्पेलिंग्स आप लोगों ने लिखनी है 24 के, टी डब्ल्यू ई एन टी वाई 20, आगे एफ ओ यू आर 4, ठीक है, टी एच आई आर टी वाई 30, सेम इज द केस इन द अदर स्पेलिंग मिस्टेक करें, अगर आप सपोज यू आर गोइंग टू राइट 26, आप लिखे पूरा 20, टी डब्ल्यू ई एन टी वाई डैश एस आई एक्स एक्स, ठीक है, यू हैव टू डू लाइक दिस, इस तरीके से आपने ये सब क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं, प्लीज इसको आराम से किया करें। और जिन बच्चों ने बहुत हल्की पेंसिल इस्तेमाल की है, लाइट पेंसिल, प्लीज काइंडली डार्क पेंसिल का इस्तेमाल करें, टीचर को नजर नहीं आता। मैंने अभी तो डिडक्ट नहीं किए मार्क्स, लेकिन आइंदा मैं डिडक्ट करूंगी,
प्लीज काइंडली पेंसिल शॉर्प करके इस्तेमाल करें, डार्क पेंसिल इस्तेमाल करें, नीट नीट क्वेश्चंस करें, जल्दबाजी में अपने चीज को ना छोड़ें, ठीक है क्लास? बिकॉज इट्स योर सिली मिस्टेक्स, कोई ऐसी बड़ी मिस्टेक्स नहीं थी आपके पेपर में कि आप लोगों को मैं समझाऊं, ये सिली मिस्टेक्स थी कि मैं आप लोगों को गाइड कर रही हूँ सो दैट यू कैन नॉट डू इट रिपीट अगेन इन द क्लास, ठीक है? आइंदा आप ना करें. सो आप लोग अपनी मिस्टेक्स को रिपीट ना करें, ठीक है? और पेपर को आराम आराम से करें, जल्दबाजी में खराब ना करें. मदर्स भी आपको गाइड करती हैं या मैं भी आपको बार बार गाइड करती हूँ, आप लोग अपने इंस्ट्रक्शंस को फॉलो किया करें, ठीक है? जो ड्यूरेशन आपको दिया जाता है आप उसी ड्यूरेशन में पेपर को सॉल्व किया करें, ठीक है? सारी मेरी बात गौर से सुने, जो ड्यूरेशन आपको दिया जाता है यू हैव टू कंप्लीट इन दैट ड्यूरेशन. After that time, I will not accept the paper. ठीक है? कोई भी mistake हो, चले light चली जाए, वो अलग excuse है. लेकिन paper जो आप लोगों को duration के दौरान time duration दिया जाता है, you have to complete on the limited time. ठीक है? समझ आ गई? मैं आप लोगों को guide इसलिए कर रही हूँ कि आइंदा आपकी इस तरह की mistakes ना हो. So आप अपना बहुत ख्याल रखें. We'll meet inshallah tomorrow in the next class. मैथ्स क्लास एट 9 o'clock इन द मॉर्निंग, सुबह 9 AM पे क्लास हमारी होगी इंशाल्लाह ताला, ठीक है क्लास? सो आप लोग उससे पहले नाश्ता कर लीजिएगा, एक्टिवली पार्टिसिपेट किया करें और ज्वाइन किया करें. 5 minutes बिफोर मैं ज्वाइन करती हूँ क्लास, ताकि आप लोग जो हैं टाइम से मेरी क्लास को ज्वाइन कर लें, किसी क्लास रह ना जाए, ठीक है क्लास? गॉट इट? ओके, टिल टुमारो विल मीट इंशाल्लाह. अपना बहुत सा ख्याल रखें. अल्लाह हाफिज़ क्लास, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़.